Yes, I will upload it, but I still suggest most of the student that please attend the sessions. Don't rely on video recordings. We have 120 students and only 70 and 80 are attending it. If you attend the sessions, the concepts are very simple and there is nothing complex in that. So I don't think that you require any you require to view these contents once again. So my suggestion to all of you to please attend this, and after attending the sessions, next time try to read the content from the book. So this is the way which you should try to cover this particular course, and this is what I expect from all of you. But of course, we have recorded session and we will share these things with you. But my first preference is that please attend these sessions, learn everything in the class, and then after the class, you can read the content from the book, so for better understanding, because otherwise it just become a spoon feeding that only you will able to learn only those points which I spoke from my mouth. But there are still a lot of things which are important in a course which a teacher cannot simply tell. So it's very important to learn on your own also. So this is my suggestion to all of you. Be regular in attending the classes. Okay. In this session, we are going to start with second chapter. We have already completed the first chapter, and the chapter was on basics of DBMS, and now this session is about architecture of database management system. So initially, in our previous sessions, we discussed that in during 1970, we started with the concept of database, and we already learned that during that time we were using file-based system, and one of the most common programming language used during that time was COBOL language. So most of the business or database programming were performed during with the use of COBOL. But then in the beginning of 80s, or you can say in the end of 70s, we started the development of DBMS. So the development of DBMS start is somewhere between 70s and 80s. During that time, whenever we develop a new technology, always there is a need for standardization. You know that we have standardization for internet, we have a standardization for Android and all those things. So whenever we develop something new, it's very important that standard should be developed so that every company should follow the same standard, or every organization should follow the same standard during the development. So from this particular slide, you can see that in 1971, a task group was formed whose only action point was to standardize the database development, and that task group was named as Database Task Group, DBTG. And most of the members of this task group were COBOL programmers who were working on COBOL language during that time, and their purpose was to standardize the model. And they earlier tried to standardize DBMS by using two-level approach. One is schema and another is sub-schema. It mean that actually they if we consider overall system, we have two major things. One is hardware, one is hardware where our actual data is stored, and second is user. So they divide everything between two part. We have users and hardware part. Users part is called as sub-schema, and hardware part is considered as schema. And there is a link between sub-schema and schema. And every user can has its own view. So a user of library will have its own sub-schema. User of account office will have its own sub-schema. User of hostel will has its own sub-schema. So they try to achieve everything through two-level architecture. And you know that the major aim of DBMS is to achieve data independence. कोई बताएगा मुझे व्हाट इज डेटा इंडिपेंडेंस? डेटा इंडिपेंडेंस क्या थी? आई एम वेटिंग फॉर योर रिस्पॉन्स. व्हाट इज डेटा इंडिपेंडेंस? सर वेयर लाइक प्रोग्राम्स आर नॉट
dependent how the data is stored. Yeah, so we want that कि जो प्रोग्राम ऊपर सब स्कीमा पे चल रहे हैं, ये जो प्रोग्राम यहाँ चल रहे हैं, it should be independent from how and where data is stored. So how and where data is stored, इसको अचीव करने के लिए एक तरह से हमें abstraction चाहिए थी, और उस abstraction को अचीव करने के लिए इन्होंने सोचा कि दो लेवल बनाते हैं, एक सब स्कीमा और एक स्कीमा, और उसके साथ हम मैनेज करने की कोशिश करते हैं. But later on it was found that these two levels are not sufficient to achieve the level of abstraction which is required in order to implement data independence. So they later on suggest a better approach, and in this they provided a three level architecture instead of just two level architecture. So here three level architecture finally proposed as a architecture of DBMS, and from this slide you can see that here we have in the lower model, in the lower level we have hardware, here we have users, so every user again here still has its own view, but in between they have introduced one more level. So that's why with the help of this level we are able to achieve lot more flexibility, lot more abstraction, and this three level architecture, in this three level architecture we have three levels. The level which is close to hardware is considered as or called as internal level. You can write down these points on your notebook also. The level which is close to user is called as external level, and all these external levels, so every user will have its own external level. You can see, I can say that this is external level 1, this is external level 2, this is 3, and this is 4. You can consider these as a library user. These are the user of account office. These are the user of registration office. These are the user of hostels. So all every department have their own interface and they are doing their own work. And all these external levels are combined together in this view, and we call this as conceptual level. And then finally we have a hardware, that level is called as internal level. This is called as a logical level or logical view. So this conceptual level is actually deals with all the logics, and this internal is actually deal with all the hardware, and this external level is actually deal with all GUI and representations. So this help you to correlate the things which we are doing at a particular level. So internal level is close to hardware, conceptual level deal with all the logic, and external level deal with the graphical user interface or representation from user point of view. And you know that library people may be considered in different, may be interested in different representation as compared to hostel people or as compared to account office people. So that's why we have a multiple external levels or multiple external schema. So this is represented here in this particular three level architectural diagram, where you can see that we have a external level, then we have conceptual level, and finally we have internal level, and the information flow between all these three levels, from external level to conceptual level to internal level. And as I have already told you that every department will have its own view, so this can be considered as a department A. So the people of department A will have their own external view. This is the department B. People of department B will have their own view. And all the requests of all these users or all these department processed centrally at this conceptual level. And then the final request is given to internal level for extracting the raw data. And then information is again processed back and given back to the user. So this is a two-way process actually. First, the request goes from external level to conceptual level. And it is a logical level. There is no data, physical data present here. So data is physically available in the hard disk. So request first goes from external to conceptual. Then it goes from conceptual to internal. Then after retrieving the raw data, it is given back to conceptual level for its processing. So here data is processed. Joining is performed, selection, retrieval is performed.
all operations which are required on data is performed in, again, on conceptual level. And after processing all this data, it is given back to the users whose request we are processing. So you can say that it is a two-way process and it is a two-way communications. First, data move from external level to conceptual level and then internal level. Then physically we retrieve the data from this hard disk and give back it to conceptual level for processing. And then finally we are providing it to end user or to external levels. So in order to explain it further, let me take one more example to explain this clear to you. So isko is tarah se banate hain. Agar kisi ko beech mein koi question ho, please feel free to interrupt me. मैं इसको एक example से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि मान लीजिए ये library है और मान लीजिए ये account office है और मान लीजिए ये hostel है. तो library वाला जो है ये बोलता है कि मुझे चाहिए roll number और मुझे चाहिए date of issue और book number. तो उसको ये information चाहिए. Hostel वाले को चाहिए roll number, रूम नंबर एंड नेम ऑफ स्टूडेंट. यहाँ हमें चाहिए रोल नंबर, नेम ऑफ स्टूडेंट और उसका लेट्स सपोज सीजीपीए. सो एवरी डिपार्टमेंट हैज देयर ओन रिक्वायरमेंट. सो थ्रू देयर ओन इंटरफेस दे फुलफिल्ड, दे जस्ट सबमिट देयर रिक्वेस्ट by using graphical user interface, and this request is generated at external level. So all these requests from all these columns will be reached at conceptual level, and in conceptual level we simply prepare the list of columns which are required to fulfill all the queries. So let's make a list. So we are making a list of all the columns which are required to fulfill all the queries. So here we have prepared the list of all the things which are required. Let's suppose these are the things. Yeah, please. सर ये जो रिक्वेस्ट है ये तीनों एक टाइम पे ही आ रही हैं सर? हाँ, मान लीजिए तीनों एक टाइम पे आ रही है, अलग अलग भी आ सकती है, बट यहाँ समझाने के लिए मैं मान रहा हूँ कि तीनों एक टाइम पे ही आ रही हैं, बिकॉज DBMS can handle multiple requests at the same time. So ये जो लिस्ट ऑफ जितने भी कॉलम्स की रिक्वेस्ट आई, इसने यहाँ पे लिस्ट बनाई और फिर ये कंसेप्चुअल लेवल चेक करेगा कि ये जो रिक्वेस्ट आ रही है उसने तो कॉलम्स की लिस्ट बनाई, अब ये देखेगा कि ये कॉलम्स की लिस्ट किस किस टेबल से आ रही है. नाउ यू नो दैट पिछली बार जब हमने टेबल्स डिस्कस किए थे, मैं उन्हीं टेबल्स को एक तरह से रेफर कर रहा हूँ. सो आपको आइडिया होगा कि रोल नंबर, डेट ऑफ इश्यू, बुक नंबर, लेट्स सपोज ये लाइब्रेरी टेबल में पड़े होंगे. रोल नंबर नेम के साथ जुड़ेगा और उसकी जर्नल इंफॉर्मेशन निकलेगी. ये इंफॉर्मेशन लेट्स सपोज जर्नल ऑफिस या एक जर्नल टेबल में पड़ी हुई है. और रोल नंबर और उसका रूम नंबर कितना है, ये जो इंफॉर्मेशन है ये मान लो हमारे पास होस्टल टेबल में पड़ी हुई है. सो यहाँ पे हम लिस्ट ऑफ टेबल्स बनाएंगे कि ओके, इन क्वेरीज को सॉल्व करने के लिए मुझे तीन टेबल चाहिए. एक लाइब्रेरी का टेबल चाहिए, एक जर्नल ऑफिस का टेबल चाहिए और एक होस्टल का टेबल चाहिए. और आपको याद होगा कि जो नेम का कॉलम है वो एक ही जगह स्टोर होगा, तो अगर इसको लाइब्रेरी वाले को नेम चाहिए या होस्टल वाले को नेम चाहिए तो इसको यहाँ से ज्वाइन करके मिलेगा, और अगर यहाँ पे भी उसको नेम चाहिए तो इसको भी इसके साथ ज्वाइन करना पड़ेगा रोल नंबर की बेस के ऊपर to get the name from the central table. But ये सबको clear हो गया कि मुझे तीन tables की जरूरत होगी. तो conceptual level क्या देखेगा? Conceptual level देखता है कि भाई कौन से column चाहिए, फिर अपनी data dictionary देख के check करता है कि okay, ये columns मुझे इन tables से मिलेंगे, और वो यहाँ पे tables की list बना लेता है. तो उसने list बना ली कि मुझे अब तीन table चाहिए, library, journal office और hostel. लेकिन conceptual level के पास कोई data नहीं है, फिजिकल टेबल्स यहाँ नहीं पड़े हुए, तो वो क्या करता है, इन फिजिकल टेबल की रिक्वेस्ट अगले लेवल को भेज देता है, दैट इज इंटरनल लेवल, जहां पे हार्ड डिस्क है, जहां पे डेटा फिजिकली स्टोर है, जहां पे रॉ डेटा 01 की फॉर्म में पड़ा हुआ है. तो यहाँ पे कहीं हार्ड डिस्क में लाइब्रेरी टेबल, जर्नल ऑफिस और होस्टल के टेबल 01 की फॉर्म में पड़े होंगे. तो अब ये तीनों के तीनों टेबल्स यहाँ से रिट्रीव होके आएंगे और वापिस कंसेप्चुअल लेवल को दे दिए जाएंगे. अब कंसेप्चुअल लेवल के पास फुल लाइब्रेरी टेबल है, फुल जर्नल ऑफिस टेबल है और फुल होस्टल का टेबल है. अब मान लीजिए होस्टल वाले ने बोला था मुझे रोल नंबर 10 का डेटा चाहिए, इसने बोला था मुझे रोल नंबर 20 का चाहिए और इसने बोला था मुझे रोल नंबर 100 का डेटा चाहिए. लेकिन यहाँ पे तो हमने पूरे पूरे टेबल रिट्रीव कर लिए हैं. अब मुझे यहाँ पे वेयर के साथ
कुछ डिजायरेबल रिकॉर्ड सिलेक्ट करने पड़ेंगे, यहां मुझे ज्वाइन करने पड़ेंगे टेबल्स क्योंकि मुझे नेम निकालने हैं। सो यहाँ पे डेटा की दोबारा प्रोसेसिंग होगी जहां पे एक्चुअल वियर ज्वाइन और जितनी भी क्वेरीज हैं, कुछ कैलकुलेशंस अगर करनी है तो वो भी यहीं परफॉर्म होंगी। सो आफ्टर डूइंग ऑल दीज प्रोसेसिंग, जो भी रिजल्ट है, जो रोल नंबर, डेट ऑफ इश्यू, बुक नंबर और नेम निकलेगा, वो हम लाइब्रेरी यूजर को भेज देंगे। जो इस सारी प्रोसेसिंग से रोल नंबर, नेम, CGPA निकलेगा, वो इसको भेज दिया जाएगा। जो इस सारी प्रोसेसिंग से रोल नंबर, नेम, बुक, रूम नंबर निकलेगा, वो हम इस यूजर को भेज देंगे। सो अल्टीमेटली जो डेटा है वो हमारा एक्सटर्नल लेवल से कंसेप्चुअल लेवल पे गया, फिर कंसेप्चुअल लेवल से इंटरनल पे गया। कंसेप्चुअल लेवल ने लिस्ट बनाई कि कौन से कॉलम्स, कौन से टेबल्स हैं और उस उन टेबल्स के ऊपर कौन प्राइमरी की है, फॉरेन की है, इसको सब पता है। और उसके बाद इन्होंने जो टेबल्स की रिक्वेस्ट है वो इंटरनल लेवल को भेजी। यहाँ से टेबल्स को हमने फिजिकली रिट्रीव किया, कंसेप्चुअल लेवल पे भेजा, कंसेप्चुअल लेवल पे ज्वाइनिंग हुई और फाइनली हमने ये डेटा जिसने जो मांगा था वो दे दिया। अब ये सारा कुछ मैनेज करने के लिए बिटवीन एक्सटर्नल लेवल, कंसेप्चुअल लेवल, इंटरनल लेवल, डेटा पास हो रहा है, कैलकुलेशंस हो रही हैं, हार्ड डिस्क से डेटा रिट्रीव करके आ रहा है, सो वी रिक्वायर ए सॉफ्टवेयर टू डू ऑल दीज ऑपरेशंस एंड दैट सॉफ्टवेयर इज DBMS। सो DBMS हर जगह पे काम कर रहा है। DBMS इस पूरे सिस्टम में बीच में सॉफ्टवेयर है जो आपकी रिक्वेस्ट एक्सटर्नल लेवल से कंसेप्चुअल लेवल तक जेके जा रहा है। कंसेप्चुअल लेवल पे वो प्रोसेसिंग कर रहा है टू आइडेंटिफाई द टेबल्स एंड कॉलम्स, देन इट टेक द रिक्वेस्ट टू इंटरनल लेवल, हेल्प टू रिट्रीव द टेबल्स, देन अगेन इट गेट द डेटा कंसेप्चुअल लेवल, मेक प्रोसेसिंग, ज्वाइनिंग एंड ऑल दोज थिंग्स, एंड फाइनली इट प्रेजेंट द डेटा टू एंड यूजर। तो इस तरह से हमारा जो DBMS है वो इस पूरे मॉडल में हेल्प करता है जो भी यूजर की क्वेरीज हैं उनको सॉल्व करने के लिए। तो यहाँ से हमारी रिक्वेस्ट आ रही है, हर बंदा अपनी अपनी रिक्वेस्ट देता है, हम उन रिक्वेस्ट के बेस पे लिस्ट ऑफ टेबल बना रहे हैं और चेक करते हैं कौन कौन से कॉलम चाहिए। बाद में उन टेबल को फिजिकली इंटरनल लेवल से रीड करते हैं, रॉ डेटा वापस कंसेप्चुअल लेवल में आता है, यहाँ ज्वाइनिंग, प्रोसेसिंग, सिलेक्शन, रिट्रीवल सब किया जाता है और उसको जो जो मांगा होता है जिसने वो उसको भेज दिया जाता है। अब इसको बड़े बेसिक वे से समझाने के लिए मैं या प्लीज सर, तो स्पेसिफिक रोल नंबर भी चले जाता है, जैसे 100 है वो रोल नंबर चले जाएगा। हाँ, तो यहाँ से जब जो वो प्रोसेसिंग करेगा, सो यहाँ पे वो क्वेरीज रन करेगा जहां से उसको पता चलेगा रोल नंबर 100 का डेटा निकालना है या रोल नंबर 10 का डेटा निकालना है। तो वियर भी चल रही है, ज्वाइनिंग भी चल रही है, तो आप जो भी SQL क्वेरीज इसको सपोर्ट करोगे, यू मेन रिक्वायर ओनली 3 कॉलम्स। आपने पूरा लाइब्रेरी का टेबल रिट्रीव किया है, आपको उसमें से सिर्फ 3 ही कॉलम चाहिए, तो वो जो सिलेक्शन ऑफ कॉलम्स है, सिलेक्शन ऑफ रिकॉर्ड्स है, या उन रिकॉर्ड्स के बीच में कुछ कंकेटिनेशन करनी है, तो वो सब यहाँ पे प्रोसेस होगा। सर, तो ये टाइम कंज्यूमिंग नहीं हो गया? But this is the way it has been achieved because हमें level of abstraction achieve करनी थी, क्योंकि हम ऐसा चाहते थे कि जो ये बंदा है उसको ये simple चले select star from employee या select role number from employee, so हम उसको abstraction देना चाहते थे कि भाई तुझे बताने की जरूरत नहीं है कि वो कॉलम कहाँ पड़ा हुआ है, तुझे बताने की जरूरत नहीं है वो पाथ क्या है। सो इन ऑर्डर टू सपोर्ट ऑल दीज थिंग्स वी रिक्वायर ए कॉम्प्लिकेटेड सॉफ्टवेयर विच हेल्प्स टू अचीव एब्स्ट्रैक्शन। अदरवाइज आप C++ यूज कर सकते थे, लेकिन उसमें आपके पास एब्स्ट्रैक्शन नहीं है, उसमें आपके पास फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है, आपको कॉलम का नाम, उसकी हमने सारी प्रॉब्लम्स डिस्कस की हैं कि व्हाट प्रॉब्लम्स आर देयर। सो इन ऑर्डर टू मेक द थिंग सिंपल वी रिक्वायर ए इन बिटवीन ए सॉफ्टवेयर विच कैन डू द थिंग्स फॉर अस। अल्टीमेटली किसी ने तो करना ही है, तो ये एक ऑलरेडी एक प्रोग्रामिंग पैकेज ओरेकल, ऑलरेडी एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को यूज करके बनाया गया सॉफ्टवेयर है जिसको यूज करके हम अपनी क्वेरीज को सिंप्लीफाई वे में रन कर सकते हैं। बट ऑफ कोर्स दैट मेक होल प्रोसेस मोर कॉम्प्लेक्स एज कंपेयर टू सिंपल फाइल बेस्ड सिस्टम, बट वी गेट एडवांटेजेस ऑफ सिंप्लिसिटी, फ्लेक्सिबिलिटी, डेटा इंडिपेंडेंस, redundancy in data, sharing of data is there. So due to all these advantages, we have to follow this kind of architecture. Now, इस पूरे सिस्टम को हम इक्वेट कर सकते हैं आपके घर के साथ। तो मान लीजिए आप आजकल सभी आप घर ही हैं, तो अभी तो डिनर का आपके वहां पे टाइम है, तो जब आप आज डिनर करेंगे तो
हर बंदा अपनी अपनी रिक्वेस्ट अपने मम्मा को बता देता है। तो मान लीजिए ये ए है घर का मेंबर, ये घर का मेंबर बी है, ये घर का मेंबर सी है, तो देर आर थ्री मेंबर्स इन ए हाउस। ये बोलता है कि आज मुझे राजमा चावल खाने हैं, तो इसने बोला राइस खाने हैं और राजमा चावल खाने हैं। इसने बोला कि मुझे तो आज सूप ही चाहिए, इसने बोला मेरा ऐसा कुछ खाने का मन नहीं है, मैं तो मैगी ही बना लूंगा, मैं तो मैगी खाऊंगा। तो हर बंदे ने अपनी अपनी रिक्वायरमेंट दी। सो एवरीवन हैज गिवन देयर ओन रिक्वायरमेंट्स, और वो सारी की सारी रिक्वायरमेंट्स आप अपने घर में अपने मम्मा को देते हो। तो वो सारी रिक्वेस्ट मम्मा के पास आई और मम्मा ने देखा कि आज तीन मेंबर्स की अगर रिक्वेस्ट फुलफिल करनी है तो उनको राइस बनाने पड़ेंगे, राजमा बनाने पड़ेंगे, सूप बनाना पड़ेगा और मैगी भी बनानी पड़ेगी। तो उन्होंने यहाँ पे उसकी लिस्ट बना ली कि इस चीजों को बनाने के लिए उनको क्या क्या चाहिए। लेकिन सपोज करना यहाँ पे कि घर में किचन में कोई भी रॉ मटेरियल नहीं है, उन्होंने चेक किया कि इसके लिए मुझे किस किस चीज की जरूरत पड़ेगी, जिसमें मसाले भी आएंगे, वो सारे उनकी लिस्ट बना लेंगे। उसके बाद वो घर के किसी मेंबर को बुलाएंगे, मे बी आपको बुलाएंगे और बोलेंगे मार्केट से जाके सामान ले आओ। तो यहाँ जो मार्केट है वो कौन सी लेवल पे आएगी, बोलो? इंटरनल। हाँ, तो जो मार्केट है वो इंटरनल लेवल है, जिसपे कच्चा माल सारा पड़ा हुआ है। तो मार्केट से कच्चे चावल, राजमा और जो भी सामान मसाला चाहिए वो सब यहाँ से रॉ मटेरियल मिलेगा। सो यहाँ से वो डेटा रिट्रीव करके, जो माल रिट्रीव करके वापस किचन में दे दिया जाएगा। So, जो कंसेप्चुअल लेवल है ये आपके घर का किचन है एक तरह से, जहां पे पहले लिस्ट बन रही है क्या चाहिए और फिर वहीं पे माल वापस आता है और यहाँ उसको पकाया जाएगा। सो अब यहाँ पे कुकिंग होगी, कुकिंग करने के बाद सब बनेगा और जिसने जो मांगा होगा उसको वो चीज बेच दी जाएगी और उसको वो चीज प्लेट में परोस दी जाएगी। सो इस तरह से आप समझ सकते हैं कि जो कंसेप्चुअल लेवल है ये हमारा एक तरह का किचन है, जहां पे सभी चीजों की पहले लिस्ट बनती है और फिर वो चीजें मार्केट से मंगवाई जाती हैं। मार्केट इंटरनल लेवल है, फिर वापस माल आने के बाद उसको पकाया जाता है, जिसको ज्वाइनिंग, सिलेक्शन, रिट्रीवल कह सकते हो, और बनने के बाद हम जो जो जिसने जो जो मांगा होता है हम उसको डिलीवर कर देते हैं। डीबीएमएस का इक्विवेलेंट यहाँ पे क्या है आपके घर में? तो आपके घर में डीबीएमएस का काम कौन कर रहा है इस पूरे सिनेरियो में? मदर। यस, तो जो इस पूरे प्रोसेस में डीबीएमएस का रोल है वही सेम प्रोसेस घर में मदर का है। तो जो मदर है, जितना मदर का रोल है, उसके बिना कोई इंफॉर्मेशन फ्लो नहीं हो पा रही, आज रात का डिनर नहीं बनेगा, तो सभी चीजों की जो जिम्मेदारी है, जिसने जो मांगा है उसको वो देना है, वो आपके मदर की है। तो सेम वे में यहाँ पे डीबीएमएस है और वो इन सभी चीज की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है और उसके थ्रू वो इन्फॉर्मेशन को पास करके डिलीवर करता है। सो ये तो थोड़ा कंफ्यूज हो रहा है कि कॉन्सेप्चुअल लेवल और डीबीएमएस, थोड़ा कंफ्यूज हो रहा हूं मैं बताता हूं अभी, डोंट वरी। सो यू कैन सी फ्रॉम दिस पिक्चर, दिस इज द डीबीएमएस। सो डीबीएमएस इज नॉट ओनली वर्किंग एट इंटरनल लेवल, डीबीएमएस इज आल्सो वर्किंग टू प्रोसेस, टू टेक दिस इंफॉर्मेशन फ्रॉम कंसेप्चुअल लेवल टू इंटरनल लेवल, एंड डीबीएमएस इज आल्सो वर्किंग टू टेक द इंफॉर्मेशन फ्रॉम कंसेप्चुअल लेवल टू एक्सटर्नल लेवल। सो इट इज नॉट, इट इज डीबीएमएस इज आल्सो हेल्पिंग इन डिफाइनिंग योर यूजर इंटरफेस, डीबीएमएस इज आल्सो हेल्पिंग टू frame the queries, to perform joining, DBMS is also helping to retrieve the data from hard disk, DBMS is also helping to store the data into the hard disk. So DBMS is everywhere, starting from taking the request from the user to process it and to store it. तो जब आप insert करते हो तो आप खुद सोचो ना, जब आप insert करते हो एक data तो आपने यहाँ पे query दी है। So, इस इंसर्ट के समय वो पहले कंसेप्चुअल लेवल पे जाता है और चेक करता है कि जो आप इंसर्ट करना चाहते हो क्या वो करेक्ट है, वो आपको देखता है कि आपके पास डेटा को इंसर्ट करने का राइट है या जो आपने डेटा दिया है वो इंटीग्रिटी कंस्ट्रेंट को फॉलो करता है। अगर यही कुछ गड़बड़ है, आपने कुछ इंटीग्रिटी कंस्ट्रेंट को फॉलो नहीं किया या आपके पास इंसर्ट का राइट ही नहीं है, तो यही कंसेप्चुअल लेवल से आपकी रिक्वेस्ट वापस भेज दी जाएगी और बोल दिया जाएगा कि यू हैव नो राइट टू इंसर्ट और यू आर वायोलेटिंग ए पर्टिकुलर इंटीग्रिटी कंस्ट्रेंट, आप इनवैलिड डेटा इनपुट कर रहे हो। लेकिन अगर यहां से सब क्लियर हो जाएगा देन डीबीएमएस ही क्या करेगा, उस डेटा को लेके जाएगा और हार्ड डिस्क में जाके किसी पर्टिकुलर स्टूडेंट नाम के टेबल में आपका रिकॉर्ड इंसर्ट करके रखाएगा। अब उसने कहां रखा है, यहाँ पे क्या चल रहा है, मुझे यहाँ चिंता करने की जरूरत नहीं है। सो डीबीएमएस इज टेकिंग केयर ऑफ ऑल दीज लेयर्स,
DBMS is taking care of all these mappings so that we can achieve a level of abstraction which is required. इसको आप इस तरह से समझ सकते हो, इसको मैं एक और तरीके से समझाना चाहता हूं. हमने एक्चुअली अब क्या किया है कि ये मेरे पास एक तरह का, आप इसको साइकिल समझ लीजिए कि ये साइकिल है और ये रोड है, ये बीच में हमने कुछ इंटरफेस बनाया और ये आपका काठी है जहां यूजर बैठा हुआ है. तो यहां पे आप ड्राइव कर रहे हो. सो अब बीच में हमने इसके पूरे एक शॉकर सिस्टम लगाया हुआ है. वो क्या करता है, अगर यहाँ पे कुछ भी गड़बड़ है, रोड आपकी उल्टी नीची है, तो बीच में वो शॉकर उन चेंजेस को अब्सॉर्ब कर लेंगे सो दैट कि जो ऊपर बैठा राइडर है टू व्हीलर के ऊपर, उसको पता ना चले कि नीचे क्या हो रहा है. सो सेम चीज है, हम यहां चाहते हैं कि नीचे अगर मैं कुछ हार्डवेयर लेवल पे चेंज करता हूं या मैं स्टोरेज मैकेनिज्म चेंज करता हूं, इट शुड नॉट बी रिफ्लेक्टेड एट एक्सटर्नल लेवल. सो इन ऑर्डर टू अचीव दैट आई नीड सम काइंड ऑफ शॉकर, स्प्रिंग एब्जॉर्बर मुझे चाहिए जो उन चेंजेस को अब्सॉर्ब कर सके. सो ये मैंने एक तरह के स्प्रिंग एब्जॉर्बर है कि अगर आप इंटरनल में चेंज करोगे तो वो कंसेप्चुअल तक ना पहुंचे, उसके लिए बीच में एक मैपिंग है जो उन चेंजेस को अब्सॉर्ब करती है. सेम इफ यू आर मेकिंग सम चेंजेस एट कंसेप्चुअल लेवल, दीज चेंजेस शुड नॉट रिफ्लेक्ट एट एक्सटर्नल लेवल. सो वी हैव ए मैपिंग विच एक्ट लाइक ए शॉकर विच कैन अब्सॉर्ब ऑल दीज चेंजेस. सो बाय हैविंग ए टू लेवल्स ऑफ एब्स्ट्रैक्शन, बाय हैविंग टू लेवल ऑफ शॉकर मैकेनिज्म, वी ट्राई टू इंश्योर ए स्मूथ राइड फॉर अवर एंड यूजर्स सो दैट एंड यूजर नीड नॉट टू वरी अबाउट ऑल द थिंग्स विच आर हैपनिंग इन द डाउन. And in order to ensure this, DBMS is doing all the stuff. Okay, but we have lot of things to discuss on that to make the things further clear to you. So if at this point, if you have any question, you can ask me. Okay, so let's go next. अब मैं जब लेवल बताऊंगा तो थोड़ा और क्लियर हो जाएगा आपको चीजें. तो पहले आता है हमारे पास एक्सटर्नल लेवल. तो मैं एक एक लेवल को थोड़ा डिटेल में डिस्कस करूंगा एंड आई होप दैट दिस डिटेल्ड डिस्कशन हेल्प यू टू क्लियर ऑल द पॉइंट्स. अब यहां पे मेरा एक क्वेश्चन है कि जो डेट ऑफ बर्थ है किसी बंदे का, आप उसको DDMONYY से भी देख सकते हो और आप उसको ऐसे भी देख सकते हो. सो ये डेट ऑफ बर्थ का कौन सा फॉर्मेट में किसको डेटा चाहिए, ये लाइब्रेरी वाला कहता है कि मुझे तो इस फॉर्मेट में डेटा चाहिए, जर्नल ऑफिस वाला कहता है कि मुझे इस फॉर्मेट में डेटा चाहिए. ये जो इनकी अलग अलग फॉर्मेट की रिक्वेस्ट है, डेट ऑफ बर्थ तो डेट ऑफ बर्थ ही है लेकिन इसको इस फॉर्मेट में चाहिए, इसको इस फॉर्मेट में चाहिए, ये किस लेवल पे टेक केयर होगा, फॉर्मेट ऑफ डेट इन विच End user is comfortable with. Can anybody tell me? Repeat कर दो question. मेरा question ये है कि भाई जो date of birth है उसको आप अलग अलग तरह से लिख सकते हो, हमने पिछली lab में भी देखा था. तो अब जनरल ऑफिस वाला कहता है कि मैं डेट ऑफ बर्थ को DDMONYY फॉर्मेट में देखना चाहता हूँ या इनपुट करना चाहता हूँ. लाइब्रेरी वाला कहता है कि मैं डेटा को ऐसे देखना चाहता हूँ DD-MMYY. सो बोथ आर यूजिंग डिफरेंट फॉर्मेट ऑफ डेट. ये जो डिफरेंट फॉर है डेट ऑफ बर्थ ही लेकिन दोनों अलग अलग तरह से उसको देखना चाहते हैं, ये जो पॉइंट है ये किस लेवल पे आएगा, एक्सटर्नल पे, कंसेप्चुअल पे या इंटरनल पे? इंटरनल. सो ये आएगा एक्सटर्नल लेवल पे, ये रिप्रेजेंटेशन ऑफ डेटा है. वन वॉन्ट टू सी रिप्रेजेंटेशन इन अनदर वे, अनदर वॉन्ट टू सी इन अनदर वे. डेटा इज सेम, डेटा इज डेट ऑफ बर्थ बट बोथ आर इंटरेस्टेड इन सम डिफरेंट वे. सो यहां मैंने क्लियरली लिखा है कि जो एक्सटर्नल लेवल है, जो एक्सटर्नल लेवल है ये यूजर का व्यू है कि यूजर डेटाबेस को कैसे देखता है. And it is relevant to each user. So this is a user specific and this is closest to end user. And this is also called as a view level. So we used it external view. And it deal with individual user, how individual user view the data. So one may view the date as day, month and year. Another may be interested in year, month and day. So
कोई किसी तरह से देखना चाहता है, कोई किसी तरह से देखना चाहता है. अगर मैं नेम की बात करता हूं तो वन मे बी इंटरेस्टेड इन फर्स्ट नेम एंड अनदर यूजर मे बी इंटरेस्टेड इन बोथ फर्स्ट नेम एंड लास्ट नेम. सो अल्टीमेटली देयर इज अ नेम, बट वन इज इंटरेस्टेड इन फर्स्ट नेम, अनदर इज इंटरेस्टेड इन फर्स्ट मिडल एंड लास्ट नेम, समवन इज ओनली इंटरेस्टेड इन लास्ट नेम. सो सेम डेटा कैन बी प्रेजेंटेड इन मल्टीपल वेज एंड ऑल दीज थिंग्स ऑफ रिप्रेजेंटेशन ऑफ सेम डेटा फ्रॉम यूजर परस्पेक्टिव इज कवर्ड अंडर एक्सटर्नल व्यू. कंसेप्चुअल व्यू पे क्या आएगा? कैन यू हेल्प मी टू प्रिपेयर द लिस्ट ऑफ द थिंग्स विच कम अप एट कंसेप्चुअल लेवल? एक एक करके मुझे लिखवाओ कंसेप्चुअल लेवल पे क्या क्या आएगा. यहां तो मैंने बता दिया भाई डेट है, डेट ऑफ बर्थ में देख, डे मंथ ईयर देखना है या ईयर मंथ डे देखना है, फर्स्ट नेम इंटरेस्टेड हो या लास्ट नेम इंटरेस्टेड हो, तो वो रिप्रेजेंटेशन आ गई कि आप उसको व्यू कैसे करना चाहते हैं. कंसेप्चुअल लेवल पे क्या होगा सर? एट कंसेप्चुअल लेवल इट विल सी दैट व्हिच यूजर रिक्वायर व्हिच थिंग, हां तो इट विल अरेंज इट इन दैट वे. तो क्या चीज है अगर आप डेटाबेस के, डेटाबेस के रिक्वेस्ट चाहिए तो प्रोसेस होगा. अगर आप डेटाबेस के पॉइंट ऑफ व्यू से देखो तो इसमें क्या चीज आएगी? टेबल जो है आपका वो किस लेवल पे आएगा? टेबल्स जैसे आप स्टूडेंट टेबल की बात करते हो, सो वो जो टेबल्स है वो कहाँ आएंगे? वो तो इंटरनल लेवल में स्टोर्ड है, वो तो फिजिकली वहां स्टोर्ड है, कंसेप्चुअली. जब आप टेबल बनाते हो आप बताते हो कि स्टूडेंट टेबल बनाना है रोल नंबर नंबर टाइप का, थ्री साइज है उसका. आप बताते हो कि जो नेम है ये करेक्टर टाइप का है और ये 10 साइज है इसका. ये जो चीजें आप इसकी बता रहे हो कि रोल नंबर नंबर टाइप है, नेम करेक्टर टाइप है, क्लास जो है ये करेक्टर टू है, सो यहाँ पे जो आप टेबल का नाम बता रहे हो, जो आप कॉलम का नाम बता रहे हो, जो आप उसकी डाटा टाइप बता रहे हो, जो आप उसका साइज बता रहे हो, ये सब किस लेवल पे आएगा? ये सब मैंने अभी एग्जांपल में बताया है कि ये सब कुछ हम यहां चेक कर रहे हैं कि भाई आपको कौन से कॉलम चाहिए, किस टेबल से चाहिए. और यहीं पे आप चेक भी करोगे कि इंटीग्रिटी ऑफ डेटा फॉलो हो रही है या नहीं हो रही है. अगर मान लो आपने क्लास में 3 करेक्टर दिए हैं और आप 10 करेक्टर डाल रहे हो तो वो इंटरनल लेवल में थोड़ी भेज देगा स्टोर करने के लिए. तो कंसेप्चुअल लेवल ही चेक करेगा कि भाई साइज जो आपने दिया था वो पूरा मैच हो रहा है या नहीं हो रहा. सो यहाँ पे टेबल आएगा, कॉलम नेम आएंगे, उनकी डेटा टाइप आएगी, उनकी साइज आएंगे, और इवन जो इंटीग्रिटी कंस्ट्रेंट है लाइक आपने प्राइमरी की अगर लगाई है तो वो भी यहाँ पे चेक होगा. ओके मुझे अब बताओ जो आपकी सिक्योरिटी है, जो आपके राइट्स हैं कि एक एंड यूजर ये काम कर सकता है या नहीं कर सकता, ये कहाँ चेक किया जाएगा? राइट्स कंसेप्चुअल लेवल पे, कंसेप्चुअल लेवल पे. तो वो भी कंसेप्चुअल लेवल पे चेक किया जाएगा कि आपके पास प्रिविलेज है या नहीं है. जो सिक्योरिटी ऑफ डेटा है वो भी आपकी यहाँ पे चेक होगी कि आप इस डेटा को एक्सेस कर सकते हैं या नहीं कर सकते. सो एवरीथिंग लॉजिकल सब यहाँ पे काम होगा. फिर मेरा क्वेश्चन अब ये आता है कि फिर इंटरनल लेवल पे क्या होगा? सो इंटरनल लेवल पे तो डेटा पड़ा है ना सर, वो जो कंसेप्चुअल लेवल रिक्वेस्ट करेगा वो डेटा वहां से एक्सट्रैक्ट कर लेगा सर, स्टोरेज यूनिट है सर बस. सो देखो जब आप कह रहे हो ना करेक्टर टू, तो एक करेक्टर डेटा है या एक नंबर डेटा है वो इंटरनली बाइट्स में स्टोर होता है. तो आपने सी में पढ़ा होगा कि भाई इसको इतने बाइट्स चाहिए करेक्टर को और इंटीजर को इतने चाहिए. तो जो बाइट्स की बात आती है जब कि भाई आपका इंटरनल करेक्टर डेटा कितने बाइट्स में स्टोर हो रहा है, आपका जो रोल नंबर है वो कितने बाइट्स में स्टोर हो रहा है, सो ये सब कुछ जो बाइट्स की बात है ये सब इंटरनल लेवल पे जाएगी. तो इंटरनल लेवल में आपकी फिजिकल स्टोरेज, फिजिकल साइज आएगा. वहां पे तो करेक्टर 10 आ गया लेकिन यहाँ पे आपके बाइट्स में आएगा कि नेम कितने बाइट में स्टोर हो रहा है, रोल नंबर कितने बाइट्स में स्टोर है. सो हियर वी विल बी टॉकिंग एवरीथिंग इन टर्म ऑफ बाइट्स. So let me conclude. So here I have a conceptual level where I have listed की tables हैं, उनके attributes हैं, उनके बीच की relationship हैं, keys हैं, constraints मैंने बोल दिया primary की, security, integrity of data, everything is at conceptual level. So I hope this makes sense की tables, columns, primary, foreign key, constraints, security, integrity सब यही check हो रहा है. और इंटरनल लेवल के ऊपर आप उसका फिजिकल साइज देखते हैं कि फिजिकली वो डेटा पहले तो किस फाइल में स्टोर हो रहा है,
क्योंकि हार्ड डिस्क में ही स्टोर होगा तो अल्टीमेटली किसी फाइल में ही जाएगा. सो उसकी फिजिकल फाइल एस स्टूडेंट टेबल फिजिकली ओरेकल में कौन सी फाइल में स्टोर हो रहा है इंटरनल लेवल देखेगा, और वो कितने बाइट्स लेगा वो भी हम यहाँ पे करेंगे. ओके, लास्ट मेरा क्वेश्चन है, मैं बंद करूंगा, मुझे लगता है अगली क्लास शुरू होने वाली होगी. तो अगर इनक्रिप्शन, कई बार डेटा को हम इनक्रिप्ट करके स्टोर करते हैं कि या डेटा को हम कंप्रेस करके स्टोर करते हैं, सो इनक्रिप्शन और कंप्रेशन ऑफ डेटा किस लेवल पे आएगा? कंसेप्चुअल कंप्रेशन को सोचो. चलो कंप्रेस, कंप्रेशन कहाँ होगी सर? इंटरनल लेवल में. कंप्रेशन, कंप्रेशन में साइज छोटा होता है, आपको याद होगा कंप्रेशन में डेटा कंप्रेस होकर साइज होता है. तो यहाँ हार्डवेयर लेवल पे हम कुछ कर रहे हैं. सो जो कंप्रेशन ऑफ डेटा है, कंप्रेशन के जो एल्गोरिथम है वो हार्डवेयर हार्ड डिस्क लेवल पे जा रहे हैं. और जब आप इनक्रिप्ट करते हैं तो हम ये इंश्योर करते हैं कि हार्ड डिस्क में डेटा हमारा इनक्रिप्टेड फॉर्म में स्टोर हो, और हार्ड डिस्क में जब वो डेटा स्टोर होगा तो नो वन एल्स कैन रीड दैट पर्टिकुलर डेटा. तो इनक्रिप्शन और कंप्रेशन ऑफ डेटा ये आपके एक्चुअल रॉ डेटा के ऊपर अप्लाई होंगे. सो यहां मैं लास्ट पे कंक्लूड कर रहा हूं कि हमारे पास जितने भी डेटा कंप्रेशन और डेटा इनक्रिप्शन टेक्निक है वो सारी इंटरनल लेवल पे आती हैं. कितना स्टोरेज स्पेस है और वो कैसे स्टोर्ड है, किस किस प्लेसमेंट पे उनकी क्या है, फाइल्स में कहाँ पे पड़ा हुआ है, कौन से, आपको याद होगा हार्ड डिस्क में डेटा स्टोर होता है ब्लॉक्स में और सेक्टर्स में, तो कौन से ब्लॉक के कौन से सेक्टर में डेटा स्टोर्ड है, ये सब इंटरनल लेवल के ऊपर कवर किया जाएगा. तो आज के लिए इतना ही है, कल यहीं से शुरू करेंगे दोबारा. इफ यू हैव एनी मेजर क्वेश्चन यू कैन आस्क मी. ओके गुड, थैंक यू, बाय बाय. या प्लीज सर, प्लीज प्रोवाइड अस द ड्राइव. हाँ मैं भेज दूंगा. यस सर. और एक है एसक्यूएल की, वो सर जो आपने यूडेमी का कोर्स भेजा था उसकी पीडीएफ भी दे दो. उस पे दिया हुआ है बहुत कुछ. आई विल शेयर एवरीथिंग विद यू इन आवर नेक्स्ट क्लास. आई विल टेल यू हाउ टू एक्सेस. ओके सर. ओके बाय. असाइनमेंट थर्ड कर लिया आपने? स्टार्ट की है सर. अब कर लेना, एक दो दिन में खत्म, इस वीकेंड तक जरूर. ओके बाय.